अरे मम्मा, आप बार बार आवाज मत करो ना, मैं पढ़ नहीं पा रहा हूँ। बेटा, ये हेयर ड्रायर खराब हो गया है तो आवाज आएगी ही ना। हट, मुझे नहीं पढ़ना है, मैं जा रहा हूँ। ये लड़का भी ना। आज मैं मम्मी को नया हेयर ड्रायर दूंगा, पर हेयर ड्रायर खरीदने के लिए पैसे कहाँ से लाऊं? आइडिया, मैं इस आइसक्रीम स्टिक को उठा लेता हूँ और इसे धो देता हूँ और कुछ पत्ते भी तोड़ लेता हूँ। अब इस पत्ते पर मुंह लगाकर इसे इस पेपर पर चिपका देता हूँ और लाल पत्तों से इसके कपड़े बना देता हूँ और फाइनली स्टिक लगाकर पैर भी बना देता हूँ। इसी तरह ढेर सारे पेंटिंग बना लेता हूँ और अब इसे बेच दूंगा। पेंटिंग ले लो पेंटिंग। अरे बेटा, ये पेंटिंग कितने का है? सिर्फ 100 रुपए का है। एक मुझे ये वाला दे दो। ये लो पैसे, ये लो बेटा पैसे। ये लो अंकल। वाह, ढेर सारे पैसे हो गए। अब इन पैसों से हेयर ड्रायर खरीद लेता हूँ। मम्मी, मैं आ गया। अरे चिंटू, तू गुस्सा होकर कहाँ चले गया था? मम्मा, मैं आपके लिए नया हेयर ड्रायर खरीदने गया था। वाह बेटा, अब देखना तेरे इस अच्छे काम के लिए सभी अच्छे लोग वीडियो लाइक करके कमेंट में आई लव यू माँ जरूर लिखें।